सिस्टम के इंटरव्यू में अक्सर कुछ कॉमन क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। आज के इस वीडियो में वो वही कवर करने वाला है। स्मोक डिटेक्टर, हीट डिटेक्टर और मल्टी डिटेक्टर, ये तीन डिटेक्टर को तो अच्छे से याद रख ही लेना। इसके बाद में होता है सीएनडी डिटेक्टर, बिम डिटेक्टर, गैस डिटेक्टर, सल्फर डिटेक्टर, मोनोऑक्साइड डिटेक्टर, फ्लेम डिटेक्टर। इस प्रकार के सब अलग अलग डिटेक्टर्स होते हैं। अभी देखिए यहाँ पर फायर अलार्म सिस्टम का क्लास चल रहा है। अभी हम लोग स्टूडेंट से पूछने वाले हैं स्टूडेंट ने क्या कुछ सीखा, डिटेक्टर को आइडेंटिफाई करना सीखे या नहीं सीखे। यस, आप इस डिटेक्टर का नाम बताइए मुझे। मल्टी डिटेक्टर। वेरी गुड, मल्टी डिटेक्टर पकड़िए। आप इस डिटेक्टर का नाम बताइए, स्मोक। और आप इस डिटेक्टर का नाम बताइए, हीट डिटेक्टर। कौन सा है ये? हीट। अब अगर इनके सेंसर की बात करें तो हीट डिटेक्टर में इस तरह का थर्मिस्टर लगा हुआ रहता है। थर्मिस्टर से इसको पहचानते हैं, ये हीट सेंसिटिव होता है। और यहाँ पर देखिए नेट बनी हुई है, ये आपका स्मोक डिटेक्टर हो गया, स्मोक को सेंस करेगा। और यहाँ पर इसमें देखिए थर्मिस्टर भी बना हुआ है और स्मोक के लिए यहाँ पर नेट भी बना हुआ है, मतलब इसमें फोटो इलेक्ट्रिक सेंसर लगा हुआ है। तो इससे हम पहचानेंगे कि ये मल्टी, मतलब दोनों को सेंस करेगा, हीट और स्मोक।